काढ़े वाली ग्रीन टी ला दो। लियाऊं बना के तारा सारा खतर काढ़ा और बना के काढ़ा तारूंगी तारा जाडा। देखिए ये काढ़ा बनाने के लिए हमने तेजपत्ता, थोड़ा सा जीरा और ये है दालचीनी, मेथी, सेंधा नमक, 5 लौंग लिए हैं और 7 दाने इसके काली मिर्च लिए हैं, थोड़ा सा नमक और ये है अपना अजवाइन। चम्मच में इसलिए दिखा रही थी, आपको पता चल रहा है कितना लेना, ज़्यादा लेंगे तो कड़वा हो जाएगा। और छोटा सा टुकड़ा अदरक का। और इसको हम 2 गिलास पानी के अंदर उबालेंगे। और ये मैंने पहले से ही इसको भिगो के रखा हुआ था, तो ये मैं इसमें डाल दी। इसको 2 गिलास पानी में उबालेंगे 10-15 मिनट सिम के ऊपर। और फिर उसको छान के उसके अंदर हम नींबू ऐड कर लेंगे। ठीक है, तो इसको बच्चों को शहद के साथ दे सकते हैं, कप के अंदर बना के, और बच्चे बहुत खुश होकर पीते हैं।